चरिया का दाना एक थी चरिया चूंड चूंड एक दिन उसे कही से डाल का एक दाना मिला वह गई चक्की के पास और दाना दलने को कहा कहते कहते ही वह दाना चक्की में जागिरा चरिया ने दाना मानगा तो चक्की बोली बढ़ाई से चक्की चिर्वा ले अपना दाना वापस पले चिरिया बढ़ाई के पास पहुची उसने बढ़ाई से कहा बढ़ाई तुम खूटा चीरों मेरी दाल वापस लादो बढ़ाई के पास इतना समय कहा था कि वह छोटी सी चिरिया की बात सुनता चिरिया भागी राजा के पास राजा घिरा बैठा था चापुल सो से उसने चूंचूं को भगा दिया वह भागी रानी के पास रानी सोने की कंगी से बाल बना रही थी उसने चूबचू से कहा भूल जा अपना दाना आमे खिलाओ तुझको मोती मोती भी भला खाय जाते हैं चरिया ने सांप से कहा सांप सांप रानी को डस ले रानी राजा को नहीं मनाती राजा बढ़ाई को नहीं डांगता बड़ाई घूंटा नहीं चीरता, मेरी दाल का दाना नहीं मिलता सांप भी खा पीकर मस्ती में पड़ा था उसने सुनी अनसुनी कर दी चूंग चूं ने लाठी से कहा लाठी लाठी तोर दे सांप की गर्दन अरे, यह क्या लाठी तो उसी पर गिरने वाली थी चूंग चूं जान बचा कर भागी आग के पास आग से बोली, जरा लाठी की एठ निकाल दो उसे जला कर कोईला कर दो आग न मानी, चूंग चूं का गुस्सा और भी बढ़ गया उसने समुद्र से कहा इतना पानी तेरे पास जरा बुझा तो इस आग को समुद्र तो अपनी ही दुनिया में मस्त था उसकी लहरों के शोर में चूंग चूं की आवाज दब कर रह गई एक हाथी चूंग चूं का दोस्त था मोटूमल वह भागी भागी पहुँची उसके पास मोटूमल ससुराल जाने की तैयारी में था उसने तो चूंग चूं की राम-राम का जवाब तक न दिया तब चूंग चूंग को अपनी सहली चीटी रानी की याद आई कहते हैं कि मुसीबत की समय दोस्त ही काम में आते हैं चीटी रानी ने चूँचूँ को पानी पिलाया और अपनी सेना के साथ चल पड़ी मोटुमल इतनी चीटियों को देखकर दर गया और बोला हमें मारे वारे न कोई हम तो समुद्र सोखब लोए मुझे मत मारो मैं अभी समुद्र को सुखाता हूँ इसी तरह समुद्र दर कर बोला हमें सोखे वोखे न कोई हम तो आग बुझायवे लोए और देखते ही देखते सभी सीधे हो गए आग ने लाठी को धमकाया लाठी साँख पर लपकी साँख रानी को काटने दोड़ा रानी ने राजा को समझाया राजा ने बढ़ाई को डाटा बढ़ाई आरी लेकर दोड़ा अब तो चक्की के होश ओड़ गए छोटी सी चूंचूं ने अपनी हिम्मत के बल पर इतने लोगों को जुका दिया चक्की आरी देखकर चलाए हमें चीरे वीरे न कोई हम तो दाना उगलिने लोए मुझे मत